हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है त्रिपाण स्टडी सेंटर में। आज जो हम करने जा रहे हैं कक्षा 11वीं जो है इतिहास का चैप्टर यानी हिस्ट्री का चैप्टर, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। ये एनसीईआरटी पे आधारित रहेगा, सीबीएसई के बच्चों के लिए है। इसमें जो है हम हर एक क्वेश्चन को एनालाइज करेंगे, समझेंगे, विचारेंगे और हर एक पहलू पर जो है विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। चलिए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन आज क्या है। Today we have discussion most important chapter here on empire across the three continent. There is the most important chapter. There is a question arrive here. Explain the feature of Roman society and economics which made it look quite modern. You know that there is the most important question here. You understand the question? Feature of Roman society and economy which made it look quite modern. This is a clear questions. Basic features of Roman society are here. So the most important point. There was a spirit to the prevalence of the nuclear family. There is a provision here. Nuclear family. Adult sons did not be live with their families, and it was exceptional for the adult brothers to share a common household. One and the other hand, slaves were included in a family. This is important. On the other hand, the slaves were included in the family. The typically from the marriage was one where two wife did not be transferred to her husband as authority, but returned to fully right in the property of her father as a family. Note that the future of Roman society is the most important. The marriages were generally arranged, and there is no doubt that a woman there is often subject to dominance by their husband. You know that this is the most important for Roman societies here. The dominance by their husband. And divorce was relatively easy. You know that divorce was relatively very easy. That is the most important for here Roman society. And the next here, basic features of economics. This is important. The empire has a substantial economical infrastructure of horrors as a mine, quarries and brickyards and oil labs, oil factories, etc. Wheat, vines and the olive leaves as oil were traded and consumed in the large quantity, and there is a come mainly from Spain, the Gallics, provenance of Egypt, North Africa and to be a lesser to extent Italy. This is the most important here, feature of economics. And liquid like a beans and the olives oil that is transported in the container is called the amphora. And the Spaniard is a producer, succeed in the capturing is a market for olives oil from the Italian counterparts. This is important. And there was a diversified took application of water power around the materials as well as advance in the water power. A millions of technology, the use of the hydraulics mining techniques in the Spanish as gold and silver mine. This is the most important economics here. The strength of the well-organized commercially and banking network and the widespread use of money are all the indications of Roman colonies. This is important. यहाँ पर जो हमारे समक्ष आया है चैप्टर काफ़ी महत्वपूर्ण है। तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, कक्षा 11th की हिस्ट्री के अंतर्गत बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है। ठीक है, रोमन साम्राज्य और अर्थव्यवस्था के उन तीन विशेषताओं की व्याख्या करें जिनके कारण यह काफ़ी आधुनिकता दिखाई देती है। यानी रोमन साम्राज्य और अर्थव्यवस्था को हमने यहाँ पर इनकी विशेषताओं को बताना है जो इनको मॉडलाइज कर रहे हैं। यानी देखा जाए तो रोमन साम्राज्य बहुत पुराना साम्राज्य है, बहुत पुराना ये जो है काल थी, लेकिन फिर भी इनकी टेक्निक, इनके रूल रेगुलेशन कहते आधुनिक युग को भी फेल कर रहे थे। तो इसी बात पे हमने यहाँ पर प्रकाश डालने हैं कि उनकी जो है साम्राज्य समाज कैसे थे और इनका अर्थव्यवस्था कैसा था, किस कारण से इनको जो है काफ़ी आधुनिक बात बताई गई। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों। मैं बार बार क्वेश्चन इसलिए समझाता हूँ आपको, कारण क्या है, आपको आंसर पता होता है बट आपको क्वेश्चन ही नहीं आपको पता नहीं होता, इसलिए क्वेश्चनों पर जो है विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। तो यहाँ पर साफ है कि रोमन साम्राज्य समाज और अर्थव्यवस्था उन विशेषताओं को व्याख्या करना है जो आधुनिक
की तरह दिखते थे। तो यहाँ साफ हो गया है कि रोमन साम्राज्य की बुनियादी विशेषता कुछ इस प्रकार की थी जो वहाँ के रोमन साम्राज्य में देखने को मिला। कहते हैं एकल परिवार का व्यापक प्रचलन था, वहाँ पर एकल परिवार ही थी, संयुक्त परिवार यहाँ पर बहुत ही कम देखने को मिला और मिला भी नहीं। कहते हैं एकल परिवार जो है व्यापक प्रचलन था। व्यास बेटे अपने परिवार के साथ नहीं रहते थे, जो व्यास को जाते थे और पुत्र होते थे वो अपने परिवार के साथ कभी नहीं रहते थे और वे व्यास भाइयों के लिए एक साझा घर साझा करना असाधारण था। दूसरी ओर दासों को परिवार में शामिल किया गया था, यानी दास प्रथा यहाँ पर भी प्रचलित थी। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात थी इस समय के दौरान रोमन साम्राज्य में कि दास प्रथा थी और जो व्यास बेटे होते थे वो अलग रहते थे और व्यास भाइयों को आपस में जो है घर साझा करना पड़ता था, जो कि असाधारण बात थी। विवाह का विशेष रूप वह था कि जहाँ पत्नी अपने पति के अधिकारों का हस्तासीन नहीं करती है लेकिन अपने पिता के परिवार के संपत्ति पुण्य अधिकार बरकरार रखती थी। समझ गए आप कि पत्नी जो है अपने पति का संपत्ति का अधिकारी नहीं होता था लेकिन अपने पिता का संपूर्ण जो है संपत्ति पर पुण्य अधिकार था। तो ये उल्टा प्रोसेसिंग थी, यहाँ पर लड़कियों को अपने माता पिता के संपत्ति पे संपूर्ण अधिकार था लेकिन पति के संपत्ति पे कोई अधिकार नहीं था। ये थोड़ा सा रोमन साम्राज्य में थोड़ा डिफरेंट हमें देखने को मिल रहा है। आगे देखिए तो कहते हैं शादी आम तौर पर जो है व्यवस्थित होती थी। शादी भी जैसे आज के समय में व्यवस्थित होती है उस समय भी शादी जो था व्यवस्थित थी और इसमें कोई संदेह नहीं कि महिलाएं अक्सर अपने पतियों के प्रभुता के अधीन होती थी। जैसे आज के भी समय है कि आज भी जो देखा जाए तो पुरुषों के अधीन जो स्त्रियों को रखा गया है जो सही नहीं रहता है। यानी शादी आमतौर पर व्यवस्थित रहती थी और इसमें कोई संदेह नहीं है कि महिला अक्सर अपने पति के प्रभुता के अधीन रहता था। और देखा जाए तो एक महत्वपूर्ण और बात थी इसमें कि तलाक अपेक्षाकृत आसान था, यानी तलाक लेना इस समय काल में बहुत ही आसान था और बहुत ही जो है सरल तरीका था। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर बात जो आया है रोमन साम्राज्य की बुनियादी विशेषताओं के अंतर्गत। आगे हम देखते हैं इसके अर्थव्यवस्था किस प्रकार की थी, चलिए देखते हैं। यहाँ पर जो हमारे समक्ष आगे आया है काफ़ी महत्वपूर्ण है अर्थव्यवस्था की बुनियादी विशेषताएँ। देखा जाए तो समाज में बंदरगाहें, खदानों और खदानों ईंट भट्टों और जैतून के तेलों के कारखाने आदि का यहाँ पर्याप्त आर्थिक बुनियादी ढांचा था। यानी जैतून का तेल देखा जाए और ये लेप्स बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण था और कहते हैं गेहूँ शराब और जैतून का तेल व्यापार इस समय की जाती थी और बड़ी मात्रा में भोग भी किया जाता था और वे मुख्य रूप से स्पेन गैलिक्स प्रांतों और मिस्र उत्तर से आते थे और अफ्रीका कुछ हद तक इटली थी। यानी देखा जाए अफ्रीका को हद जो इटली से भी ये चीज़ आते थी और सबसे अधिक जो यहाँ पर है जैतून के तेल का उपयोग की जाते थे। तो देखा जाए तो यहाँ अर्थव्यवस्था काफ़ी महत्वपूर्ण थी, यहाँ पर शराब जैतून के तेल गेहूँ का व्यापार हमें देखने को मिला है और ये स्पेन गॉलिक प्रांत और मिस्र और अफ्रीका कुछ हद तक इन्हीं इटली देशों में जो है इसका व्यापार बखूबी चलती थी। वाइन और जैतून के तेल जैसे तरल पदार्थों को एम्फोरा नामक कंटेनरों में ले जाया जाता था, यानी जो जैतून के तेल और वाइन जो ले जाया जाता था वो एम्फोरा नामक कंटेनर में भर के ले जाया जाता था और स्पेनिश उत्पादक अपने इतावली कक्षाओं में जैतून के तेल को बाजार पर कब्जा करने में सफल भी रहे। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है कि स्पेनिश जो है उत्पादक अपने इतालवी समकक्षाओं में जैतून के तेल को बाजार पर कब्जा करने में काफ़ी सफल रहे। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ पर बताई गई है। भूमध्य अगर देखिए भूमध्य सागर के आसपास जल शक्ति का विविध अनुपयोग हुआ, यानी इस समय विद्युत शक्ति का भी अनुपयोग हुआ और साथ ही जल संचलित जो है मिलिंग प्रौद्योगिकी में प्रगति हुई। तो इसीलिए इसको जो है आधुनिक कहा गया कि इस समय जो है हमने जल संचलित मिश्रित औद्योगिक में भी प्रगति देखी और जो है जो यहाँ पर जो है विद्युत शक्ति यानी जल शक्ति का विविध उपयोग भी हमने यहाँ पर देखा। स्पेनिश सोने और चांदी खदानों में हाइड्रोलिक खनन जो है तकनीकी का उपयोग भी हुआ। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण था कि खदानों में हाइड्रोलिक खनन तकनीकों का जो है बहुत काफ़ी उपयोग भी इस समय जो है देखने को मिला, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था। देखा जाए तो इस समय और एक व्यवस्थित बातें थी कि सुव्यवस्थित वर्जनिकी और बैंकिंग नेटवर्क का भी अस्तित्व हमें नज़र आया और धन का व्यापक उपयोग रोमन अर्थव्यवस्था के सभी संकेत देते हैं। तो देखा जाए इन कारणों से जो है
ये काफ़ी आधुनिकता की तरफ यहाँ पर रोमन साम्राज्य को लेके गया। तो ये देखा जाए तो आज की तरह ही थी, तो कहा जा सकता है कि ये आधुनिकता की तरफ हम देख सकते हैं। यहाँ पर रोमन साम्राज्य जो है समाज और चाहे इसकी अर्थव्यवस्था काफ़ी आधुनिक थी। नेक्स्ट क्वेश्चन इज ऑल्सो इज मोस्ट इम्पोर्टेंट, व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय द लेट एंटीक्वाइट? देयर इज अ लेट एंटीक्वाइट इज इम्पोर्टेंट, एक्सप्लेन द रिलीजियस एंड द एडमिनिस्ट्रेटिव चेंज ड्यूरिंग दिस पीरियड। यू नो दैट देयर इज अ मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन फॉर दिस आई एम व्यू हियर, देयर लेट एंटीक्वाइट इज इम्पोर्टेंट एंड देयर एक्सप्लेन द रिलीजियस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस हियर ड्यूरिंग दिस पीरियड। The term later antiquaries want used to describe the final fascinatings of period in the evolutions and break up of the Roman Empire and referred to broadly to be a 4th to 7th century. 4th to 7th century, there is a most important period time here, and this period was a fully of many cultural and economic advances and flowing religious and administrative changes were made in their Roman Empire during this period. Let see. You know that there is a religious changes during the here 4th and 5th century here. In the 4th century Empire, Constantine is a made of Christianity in their official religions. This is important. Christianity, there is official religions. In the 7th century, Islam is rose. In the 7th century, Islam is rose. And this religions also is again become very popular rapidly. But the admission change, this is a changes occurring in their time of tolerance and continue till their time of constantly change where is flowing. Let's see administrative changes here. There is a declaration here. Here see the changes in the time of Diocletians, and there is a here first point, he is abandoned their territory that had a less economics or strategic value. He abandoned their territories that had a less economics and strategic value. His fourth fight is a frontiers of empire, and he reorganized there is a provincial boundaries here and spread civilians from the military functions and granted to the greater autonomy to be military commanders. This is important here according to their administrative here. The next year change in the time of Constantine's here. This is important. He created Constantinople. There is a made in the second capital. The creator Constantinople, and there is a made it is a second capital. It was surrounded on the three side of the sea, and as a new capital required a new center, there was a rapidly expansion of the governing classes in the 4th century. हम जो यहाँ पर चैप्टर कर रहे हैं तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, काफी महत्वपूर्ण चैप्टर है। इसके अंतर्गत अगला जो हमारा क्वेश्चन आया है काफ़ी महत्वपूर्ण है कि उत्तर पुरातनता से आप क्या समझते हैं, यानी लेटर एंटीक्विटी क्या होती है। लेटर एंटीक्विटी यानी उत्तर पुरातनता से आप क्या समझते हैं, और इस काल में हुए धार्मिक एवं प्रशासनिक परिवर्तन की व्याख्या करें। यानी हमने यहाँ पर दो क्वेश्चनों को जो है बेखूबी रखा है जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। एक तो लेट एंटीक्विटी है और दूसरा है रिलीजियंस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव जो है चेंजेस, तो ये काफ़ी महत्व रखेगा एग्जाम व्यू से। अगर हम देखें लेट एंटीक्विट वन, देखें शब्द का उपयोग रोमन साम्राज्य के विकास और विघटन में अंतिम आकर्षक अवधि का वर्णन करने के लिए किया जाता है। यानी एंटीक्विटी जो है शब्द देखा जाए तो रोमन साम्राज्य के विकास और विघटन में अंतिम आकर्षण अवधि का ये वर्णन करता है, और मोटे तौर पर चौथी से सातवीं शताब्दी के संदर्भित करता है, और यह काल अनेक जो है सांस्कृतिक एवं आर्थिक प्रगति में परिपूर्ण था। और इस अवधि के दौरान रोमन साम्राज्य में निम्नलिखित धार्मिक और प्रशासनिक परिवर्तन किए गए,
जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण थी। इस समय के दौरान बहुत से धार्मिक और प्रशासनिक परिवर्तन हुए। इसको हमें देखना है कि आखिर क्या धार्मिक परिवर्तन हुए और प्रशासनिक परिवर्तनों में भी क्या चेंजेस आए। चलिए देखते हैं धार्मिक परिवर्तन क्या हुए। यहाँ पर जो हमारे समक्ष आया है धार्मिक परिवर्तन, धार्मिक परिवर्तन पर अगर हम नज़र करें तो कहते हैं चौथी शताब्दी में साम्राज्य कॉन्स्टेंटाइन्स ने ईसाई धर्म को एकाधिकार धर्म बना दिया। यानी चौथी शताब्दी में सम्राट जो है कॉन्स्टेंटाइन ने ईसाई धर्म को जो है एकाधिकार धर्म बना दिया, यानी एक ही धर्म बना दिया। पूरे साम्राज्य में एक ही धर्म का जो है महत्व रह गया। इवन कि जैसे आगे बढ़ा सातवीं शताब्दी में इस्लाम का यहाँ पर उदय हो गया। इस्लाम धर्म जो है इस समय आ गई और यह धर्म भी तेजी से लोकप्रिय होने लग गया। तो देखा जाए तो सारे धार्मिक परिवर्तन थे। जहाँ पर ईसाई धर्म की प्रचार की गई वहीं पर सातवीं शताब्दी में ईसाई इस्लाम का जो है उदय हो गया और ये धर्म जो है बहुत तेजी से लोगों में विकास के मार्ग पर अग्रसर होने लग गया। उसके पश्चात अगर बात करें प्रशासनिक परिवर्तन की तो कहते हैं ये परिवर्तन देखा जाए तो डायोक्लेटियन 243 से 305 के समय में हुआ और कॉन्स्टेंटाइन के समय जारी रही। और ये परिवर्तन कुछ इस प्रकार थे, इसमें दो पार्टों में इसको जो है परिवर्तित किया गया है। एक पहला है डायोक्लेटियंस के समय में परिवर्तन। तो डायोक्लेटियंस के समय में क्या क्या परिवर्तन हुए? उसने उन क्षेत्रों को त्याग दिया जिनका आर्थिक और सामरिक महत्व कम था। ये काफ़ी महत्वपूर्ण इसकी विचारधारा थी कि उन क्षेत्रों को उसने त्याग दिया जहाँ पर आर्थिकता जो है बहुत कम थी, वहाँ पर बिजनेस नहीं की जा सकती थी। तो ऐसे क्षेत्र को जो है इसने नकार दिया। उसने साम्राज्य की सीमाओं को मजबूत किया। देखिए कोई भी सरकार हो, कहते हैं सीमाओं का मजबूत करना ये काफ़ी महत्वपूर्ण था। हमने मेसोपोटामिया में भी पिछले चैप्टर में भी बात को उजागर किया कि वहाँ पर भी सीमाओं को जो है काफ़ी मजबूती किया गया। और उसने प्रांतीय सीमाओं का पुनः गठन किया, यानी जो प्रांतीय सीमाएँ थी उनका दोबारा से जो है पुनः गठन किया गया, दोबारा से निर्माण करवाया गया। तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण बात थी। उसने नागरिकों को सैन्य कार्य में अलग कर दिया और सैन्य कमांडरों को अधिक स्वायत्तता प्रदान की। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण था कि नागरिकों को सैन्य कार्य से अलग कर दिया और सैन्य कमांडर को और भी अधिक जो है शक्ति प्रदान की गई। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर डायोक्लेटियंस के जो है परिवर्तन देखने को हमें मिला। उसके पश्चात आता है कॉन्स्टेंटाइन्स के समय में क्या क्या परिवर्तन हुए। तो कॉन्स्टेंटाइन्स जो था काफ़ी महत्वपूर्ण था और उसने जो है कॉन्स्टेंटिनोपल बनाया और उसने दूसरी राजधानी भी बनाया, यानी इसके समय में दूसरी राजधानी बनाई गई। और यह तीन तरफ से समुद्र से घिरा हुआ था। जो राजधानी नया बनाया गया वो तीनों तरफ से समुद्र से घिरा था। इसका मतलब था कि यहाँ पर दुश्मनों का जो है बाढ़ खाली जाता, क्योंकि नई राजधानी के नए सीमेंट की आवश्यकता थी। इसलिए चौथी शताब्दी में शासक वर्ग का तेजी से विस्तार भी हुआ। द नेक्स्ट क्वेश्चन ऑल्सो इज मोस्ट इम्पोर्टेंट। वट वॉज द 3rd century क्राइसिस इन द रोमन एम्पायर? वट वॉज द 3rd century क्राइसिस इन रोमन एम्पायर? दर इज अ मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हियर। 3rd century क्राइसिस ऑफ रोमन एम्पायर। द 1st and 2nd century वेर टू अबाउट टू पेस ऑफ प्रोस्पेरिटीज एंड इकोनॉमिकल एक्सपेंशन, बट द 3rd century इज अबाउट देर इज अ फर्स्ट मेजर साइन ऑफ द इंटरनल स्ट्रेन हियर। देर इज इम्पोर्टेंट द 1st and 2nd century वेर टू अबाउट टू द पेस एंड प्रोस्पेरिटीज एंड इकोनॉमिक एक्सपेंशन, बट 3rd century इज अबाउट अ फर्स्ट मेजर साइंस ऑफ द इंटरनल स्ट्रेन हियर। For the 230 empire found itself fighting on the several front of stimulations. There is important. They are fighting on the several front here. In Iran, in a 225, a new and a more aggressive descent is emerged, and there within there just 15 years were expanding rapidly in the direction of the Euphrates. There is a direction of here rapidly in the Euphrates. In a famous rock inscription cut in the 3 languages, Shapur I, the Iranian rulers claiming they had to annihilated a Roman army of 60,000 and even captured their eastern capital of Antioch. This is important. Antioch here, a
60,000 रोमन आर्मी, देर आर 60,000 रोमन आर्मी. द जर्मनिक्स आर ट्राइव टू द रेदर्स ट्रेवल्स अलायंसेस बिगेन टू बी मूव अगेंस्ट द रेनेस एंड देन नूव्स ऑफ फ्रंटियर्स एंड फिर फ्रॉम 233 टू 280 रिपीटेड इन्वेंशन ऑफ प्रोवाइनेंस दैट स्ट्रेच इज फ्रॉम द ब्लैक सी टू द अल्फ्स एंड साउथर्न जर्मनी. द अल्फ्स एंड द साउथर्न जर्मनी हियर. द रोमन्स वेर फोर्स्ड टू द अबंडेंस मच ऑफ देयर टेरिटरी बिहाइंड देयर इज अ डैनोब्स. देयर एम्पायर्स ऑफ दिस पीरियड वेर कंसिस्टेंसी इन देयर फेल अगेंस्ट द बारबेरियंस. बारबेरियंस इज इंपॉर्टेंट. द रैपिडली सक्सेशंस ऑफ एम्पायर इन द थर्ड सेंचुरी इन अवियोस द सेप्टम ऑफ द स्टैंड फोर फेस्ड बाय द एम्पायर इन दिस पीरियड. यहाँ पर जो हम कर रहे हैं तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, इसके अंतर्गत अगला क्वेश्चन जो आया है काफ़ी महत्वपूर्ण है कि रोमन साम्राज्य में तीसरी शताब्दी का संकट काल क्यों कहा जाता है. आप क्वेश्चन समझ रहे हो कि रोमन साम्राज्य में तीसरी शताब्दी जो आई वो संकटों का समय था. देखिए संकटों का समय तब होता है जब यहाँ के अर्थव्यवस्था बिगड़ते हैं या शासक जो होता है कुछ मनमानी कार्य करने लग जाती हैं. तो रोमन साम्राज्य में जो तीसरी शताब्दी थी वो संकटों का समय काल था. कई कारण हो सकते हैं, क्या पता दूसरे राज्य से आक्रमण करने कुछ आ गए हों, क्या पता अपनी घरेलू समस्या से जूझने लग गए हों. तो बहुत से यहाँ अवधारणाएँ प्रस्तुत होती है. लेकिन जर्नलिस्ट ये बात आप तो क्वेश्चन समझ गए होंगे कि रोमन साम्राज्य में तीसरी शताब्दी का संकट क्या था. तो अगर हम पहले पॉइंट पर नज़र डालें तो ये साफ करता है कि पहली और दूसरी शताब्दी शांति समृद्धि और आर्थिक विस्तार की ओर थी. यानी पहली दूसरी शताब्दी जो थी काफ़ी महत्वपूर्ण थी और इसमें शांति समृद्धि और आर्थिक विस्तार हुआ. लेकिन जैसे वो तीसरी शताब्दी के आंतरिक तनाव के पहले प्रमुख संकेत लेकर आई, जैसे तीसरी शताब्दी में प्रवेश हुआ बहुत से तनाव की जो है संकेत मुख्य रूप से देखने को मिला. कहते हैं दोस्तों 30 के दशक से साम्राज्य ने खुद को एक अस्थाई कई मोर्चों पर लड़ते हुए पाया. यानी देखा जाए 230 के दशक में साम्राज्य जो था कई जगहों पर जो है संघर्ष करता हुआ नजर आया. तो कहते हैं दूसरी शताब्दी के ही स्टार्टिंग से, यानी तीसरी शताब्दी के स्टार्टिंग से ही जो नए नए संघर्ष जो है साम्राज्यों के समक्ष आने लगा. और 225 में ईरान में एक नया और अधिक आक्रामक राजवंश उभरा और केवल 15 वर्षों के भीतर फरात की दिशा में तेज़ी से विस्तार कर रहा था. अब देखिए ईरान में जो है 225 में सबसे अधिक आक्रामक राजवंश की उदय हुआ और इसका समय काल 15 वर्ष में ही अपने आप को इसने विस्तार के चरम सीमा पर पहुंचा लिया. देखा जाए तो तीन भाषाओं में कटे गए ये प्रसिद्ध शिलालेखों में ईरानी शासक शाहपुर प्रथम ने दावा किया कि उसने 60,000 की रोमन सेना को नष्ट कर दिया. देखिए 60,000 रोमन सेनाओं को नष्ट करना आम बात नहीं था, लेकिन ये बात शाहपुर प्रथम ने ये दावा किया. और यहाँ तक कि एंटी ओक के पूर्वी राजधानी पर भी कब्जा कर लिया. तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण जो है तीसरी शताब्दी था जो कि संकटों का काल के रूप में देखा जा सकता है. कहते हैं अगर देखा था जर्मनिक जनजातियों या बल्कि आदिवासी गठबंधन राइन और डैन्यूब सीमाओं के खिलाफ लड़ने लग गए थे. क्योंकि देखा जाए तो ये संघर्ष का काल था और कई जनजाति आदिवासी जो थे अपने गठबंधन राइनस और डैन्यूब जो है सीमाओं के लिए लड़ने लग गए. और 233 से लेकर 280 की अवधि में काला सागर से जो है अलप्स और दक्षिण जर्मनी तक फैले प्रांतों पर बार बार आक्रमण हुए और इन आक्रमणों के कारण जो है संकट का काल कहलाने लग गया ये. क्योंकि चारों तरफ जो है ये समय संकटों से घिरा हुआ था. रोमनों को देखा जाए तो डैन्यूब में पहाड़ का अधिकांश क्षेत्र छोड़ने के लिए मजबूर होना पड़ा और इस काल के सम्राट लगातार बर्बर लोगों के विरुद्ध मैदान में थे. तो जनरल सी बात है इस समय बर्बर लोगों की कमी नहीं थी और चारों तरफ जो है संघर्ष का जो है काफ़ी जो है संघर्ष देखने को मिला. तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है
तीसरी शताब्दी में सम्राटों के तेजी से उत्तराधिकारी इन अवधि में साम्राज्य द्वारा समान किए गए तनाव का एक स्पष्ट लक्षण दिखा। यानी तीसरी शताब्दी में एक और बात देखने को मिली कि उत्तराधिकारी आपस में ही लड़ने लग गए और ये सबसे बड़ा संघर्ष था, कहते अपने ही जो है दुश्मन बन गए। तो ये देखा जाए तो काफ़ी संकट का समय काल था, क्योंकि यहाँ पर बाहरी आक्रमण तो थे ही थे, प्लस घरेलू आक्रमण भी थे, प्लस जनजाति और आदिवासी में भी सीमाओं के लिए जो है लड़ना पड़ा, और इवन कि राजाओं ने चारों तरफ से घिर भी गए थे समुद्र के किनारे। तो ये समय काल जो तीसरी शताब्दी थी, ये क्राइस की काल कहे जा सकती, संकट का काल कहा जा सकता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर क्वेश्चन था। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन अराइव हियर, व्हाट डू यू नो अबाउट द अगस्तस, एक्सप्लेन। दिस इज इम्पोर्टेंट हियर, व्हाट डू यू नो अबाउट द अगस्तस, हु इज द अगस्तस। दिस इज इम्पोर्टेंट क्वेश्चन फॉर द चैप्टर एम्पायर अक्रॉस द थ्री कॉन्टिनेंट हियर। अगस्तस वॉज द फाउंडर ऑफ द रोमन एम्पायर, यू नो दैट। हु इज द अगस्तस, अगस्तस वॉज द फाउंडर ऑफ द रोमन एम्पायर एंड इट इज़ द फर्स्ट एम्पायर रूलिंग फ्रॉम 27 BCE अंटिल हिज डेथ इन द 14 CE। दिस इज इम्पोर्टेंट, देर इज अ एम्पायर रूलिंग सीरियर ऑफ फर्स्ट, देर इज द फाउंडर ऑफ रोमन एम्पायर, ही बास ऑफ वॉन गेयूस, गेयूस ऑक्टेवियस इन टू ऑल्ड एंड वेल्दी क्वेस्टेरियंस ब्रांच ऑफ प्लेवियंस ऑक्टेवियस Octavi family, you know that there is important, the born of Gaius Octavius into the old and wealthy Equatorians branch of Pavilions and Octasia, Octavius family, there is important. In the 44 BCE he was adopted to the posthumous in their maternal great uncle Gaius Juices and the cessor of flowing cessor is Ashinations, and together with Mark Antony there is a Aqueous Lipido they formed the second triumvirate, there is a defeated their accession of Cassia, that is most important here. Following there is a victory at the Philippis, their triumvirate they divided in the Roman Republic among them to the ruled a military director is important, and Lepidus was the keep into the exile and the stepped of the position, and Antonius the committed of suicide, and flowing is the defeated at the battle of Actium by the Augustus in the 31 BCE. After the demise of the second triumvirate of Augustus restored, there is the outward of facet of the free republic, and with the governmental power vested in the Roman center, the executive is magistrates and the legislative assemblies here. Is important, the executive and magistrates and the legislative assembly here. In a relative, however, that it is the autocratic power over to republic as a military dictator. By the law, Augustus held a collection of power and granted to him for a life by the center, and included supreme military command and those of tribunes and censor. It's important. It took several years for the Augustus to be devolved their framework, within which the formally is republicans state and could be lead under his rule. He rejected to the monarchals his titles and instead to call himself a princeps or civitas and first citizen. That's important. He's a under ruler that rejected their nominal title, and himself a princeps or civitatis is a first citizen. They mean here. The resulting constitutional framework become now as the principate, the first phase of Roman Empire. हम यह कर रहे हैं तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है। इसके अंतर्गत अगला क्वेश्चन जो हमारे समक्ष आया है कई मानने में महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपको पता होगा कि कोई भी चीज़ का निर्माण जो होता है
कोई न कोई व्यक्ति किसी न किसी समय काल में करता है। हम यहाँ पर रोमन एम्पायर के बारे में पढ़ रहे हैं, तो रोमन एम्पायर तो है, लेकिन रोमन एम्पायर की स्थापना किसने की, रोमन एम्पायर जो है कैसे जो है फला फूला और कैसे इसका विकास हुआ, ये बहुत से प्रश्न हैं। लेकिन जनरल सी बात जो है, ये क्वेश्चन आपका सभी आंसरों का जो है बेखूबी आंसर दे देगा, क्योंकि हमारा क्वेश्चन ही यही है कि आप अगस्तस के बारे में क्या जानते हैं, कौन अगस्तस है और अगस्तस था कौन, और इसका इस क्वेश्चन में क्यों त्रिपान स्टडी सेंटर ने सिलेक्ट किया है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ बात है, अगर क्वेश्चन में कुछ खास है तभी यहाँ पर त्रिपान स्टडी सेंटर ने इसको सिलेक्ट किया है कि अगस्तस कौन था, अगस्तस के बारे में आप क्या जानते हो। तो जर्नल सी बात है, अगर हम आंसर की तरफ अपना रुख करें तो अगस्तस रोमन साम्राज्य का स्थापक है। अगस्तस कौन है, रोमन साम्राज्य का स्थापक है, यानी वो पहला व्यक्ति है जिसने रोमन साम्राज्य का स्थापना किया, उसका पहला सम्राट था वो, जिसने 27 ईसा पूर्व से लेके 14 ईस्वी पूर्व में अपनी मृत्यु तक शासन किया। काफ़ी महत्वपूर्ण समय काल है जब तक इसने यहाँ पर राज्य किया, और ये पहला व्यक्ति था जिसने रोमन साम्राज्य का स्थापना किया। उनका जन्म जो था गयूस एक्टोवियस के रूप में प्लेवियंस एक्टोवियस परिवार की एक पुरानी और धनी अश्वरोही शाखा में हुआ, यानी इनका जन्म जो है गयूस एक्टोविलियस के रूप में जो प्लेवियंस एक्टोवियस परिवार की एक पुरानी और धनी शाखाओं में हुआ, और 44 ईसा पूर्व में सीजर की हत्या के बाद उनके मामा गयूस जूलियस सीजर ने उन्हें जो है मरणोपरांत गोद ले लिया, यानी इनका जो है मामा ने इनको गोद लिया मरणोपरांत तक, यानी जब तक वो जिंदा रहे तब तक ये जो उनके पुत्र के रूप में संहित रहे। मार्क एंटोनी और मार्कस जो लेपिडस के साथ मिलकर उन्होंने सीजर के हत्यारों को हराने के लिए दूसरी तिकड़ी का गठन किया, यानी देखा जाए तो यहाँ अगस्तस रुके नहीं, अगस्तस ने उनके जो मामा के हत्यारे थे सीजर के हत्यारों को हराने के लिए उसने दूसरी तिकड़ी का गठन किया, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण शासन की तरफ यहाँ इशारा करता है। लिबियो में अपनी जीत के बाद जो है त्रियोवेरेट ने रोमन साम्राज्य को उनके बीच विभाजित कर दिया और सैन्य तनाशाह के रूप में शासन किया। तो फिलिपी में अपनी जीत के बाद जो है त्रियोवेरेट को रोमन साम्राज्य को उनके बीच विभाजित करके जो है तनाशाह के रूप में शासित किया और लेपिडस और निर्वासन में रखा गया, उसका पद छीन लिया गया, और 31 ईसा पूर्व में जो अगस्तस द्वारा एक्टियमस की लड़ाई में अपनी हार के बाद एंटनी ने आत्महत्या कर ली। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण था, 31 ईसा पूर्व में जो है अगस्तस द्वारा एक्टियमस की लड़ाई में अपनी हार के बाद एंटनी ने आत्महत्या कर ली, और द्वितीय त्रिमूर्ति के निधन के बाद अगस्तस ने स्वतंत्र गणराज्य की बाहरी पहलू को बहाल किया, जिसमें सरकारी शक्ति रोमन सीनेट कार्यकारी जो है मजिस्ट्रेट और विधानसभाओं में निहित थी। अब देखिए उस समय जो है विधानसभाओं की जो है शाखाओं में परिवर्तन किया गया, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण थी। हालांकि वास्तव में उन्होंने एक सैन्य तनाशाह के रूप में गणराज्य पर अपनी निरंकुशता शक्ति बरकरार रखी, यानी देखा जाए तो यहाँ तनाशाह निरंकुश शक्ति के रूप में अपनी शक्ति को इन्होंने जो है अगस्तस ने कायम रखा। कानून के अनुसार अगस्त के पास सीनेट द्वारा जीवन भर के लिए दी गई शक्तियों का एक संग्रह था, जिसमें सुरक्षा सैन्य कमान और ट्रिविजन्स और सेंसर शामिल थे। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ पर आता है। अगस्तस को यह जो है ढांचा विकसित करने में कई साल लग गए, यानी अगस्तस के इन प्रयासों में काफ़ी समय लगा, क्योंकि रोमन साम्राज्य को गठन करना आम बात नहीं था, जिसके तहत उसके शासन के तहत औपचारिक रूप से जो है गणतांत्रमक राज्य का नेतृत्व भी किया जा सके। उन्होंने राजशाही उपाधियों को अस्वीकार कर दिया और इसके बजाय खुद को जो है प्रिंसेप्स सिवोरेटियस यानी प्रथम नागरिक कहलाने में उनको काफ़ी दिलचस्पी रहा, यानी उन्होंने अपने आप को जो है राजशाही उपाधि को त्याग करके प्रथम नागरिक के रूप में अपने आप को प्रचलित किया। परिणामी सर्वधानिक ढांचों को रोमन साम्राज्य के पहले चरण जो है प्रिंसिपेट के रूप में जाना जाने लग गया, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है और काफ़ी ज़रूरी भी है। तो आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर जो है अगस्तस कौन थे और अगस्तस कितनी महत्वपूर्ण यहाँ पर रोमन साम्राज्य के जो है डेवलपमेंट में
योगदान दिया। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपको एग्जामिनर ये क्वेश्चन पूछ सकता है किसी भी रूप में, तो इसलिए आपको इसको अच्छे से करने की आवश्यकता है, समझने की आवश्यकता है और नोट करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट क्वेश्चन अराइव हियर, कंपेयर द सोशल कंडीशन इन द एंशिएंट ग्रीक एंड रोम। यू नो दैट इज इम्पोर्टेंट, कंपेयर द सोशल कंडीशन इन एंशिएंट ग्रीक एंड रोम। द ग्रीक सोसाइटी वॉज डिवाइडेड इंटू थ्री क्लासेस। द ग्रीक सोसाइटी डिवाइडेड इंटू थ्री क्लासेस, अ नोबल्स मीन्स अपर क्लास एंड डेमोस आर फ्री पीपल एंड थर्ड ईयर स्लैब। देयर इज अ ग्रीक सोसाइटी डिवाइडेड ईयर थ्री फेस ईयर एंड ऑल्सो ईयर द रोमन सोसाइटी वॉज ऑल्सो डिवाइड इंटू थ्री ग्रुप। देयर इज अ फर्स्ट ईयर द पेस्ट्रिशियंस are the rich and next year Pelvians are common people and the slab is common for the Roman and the others here. The upper class in the both the countries included rich and the landed aristocracies with their led to the very luxury life. Upper class both the countries there is a luxury life is spent here. The second class was comprised to the traders as a craftsman, warrior and cultivator. And these people enjoy all the civil rights but they had to beware to the burden of most of the taxes. There is a most of burden here, taxes. For this purpose, they were against the upper class. They are against the upper class for the second class here. The condition of third class, they are slab. Slab is very bad in the both the country. Both the country slab is a very bare condition and they are both and the salt in the market. Both and the salt in the market. There's a bad condition on these two countries here. The slab is a very bad condition on this country. They are both and salt the market and they were treated like animal by their master. There is a treated by the animal by their master. This is a very bad condition on this two countries here. A large number of people in the ancient Greek and Rome were slab. There is a large number of people ancient Greek and Rome were slab. Both are countries. There is a large number of slab here. The prisoner of the war was those who could be not paid. There is a debate but were keep as the slab. And their condition was very bad and they had to work day and the night and they were deprived of all the social and political rights. You know that this is the most important here point. There is a bad condition of there is a slab here. The ancient Greek and Romans both are countries here. All types of work were taken from to slab. All types of work were taken from a slab and there was employed in their agriculture, mining, road building, workshop and other ships here. There is a work for the slab here every time. The slab system produced on the evil effects of both on the Greek and the Roman societies and continuing exploitations of the slab often lead them to be revolt and the state had to be strengthened. It's a force constantly to the suppress of them. This is important. हम जो यहाँ पर कर रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है हिस्ट्री का 11वीं कक्षा के विद्यार्थियों के लिए। तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, इसके अंतर्गत अगला क्वेश्चन जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखिए, प्राचीन यूनानी और रोम के सामाजिक स्थिति को तुलना करना है कि यूनानी में और रोम में क्या अंतर है। देखा जाए तो यहाँ पर कोई भी अंतर समाज में हमें देखने को नहीं मिला। दोनों में सेम कंडीशन है। जैसे हम यूनानी समाज की तीन वर्गों में विभाजित देख रहे हैं, उसमें कुलीन या उच्च वर्ग सम्मिलित हैं, डोमो या मुक्त लोग होते हैं या गुलाम। तो ये तीन जो है समाज में विभाजित हैं, उच्च वर्ग, मिडल वर्ग और स्लैब। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये यूनानी विभाजित थे। अब रोम में देखते हैं ये कितने भागों में विभाजित हैं। यहाँ पर देखिए तो रोमन साम्राज्य भी जो है तीन भागों में विभाजित था। पहला जो था प्रेटिसियन या अमीर वर्ग के थे, ठीक है। दूसरा जो था प्लेवियंस या आम लोग थे
और गुलाम इसमें भी सम्मिलित था। यानी देखा जाए तो हमने ग्रीक और रोमन दोनों में ही गुलाम जो है देखे हैं, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। और देखा जाए तो दोनों ही अवस्थाओं में गुलाम का यहाँ पर महत्वपूर्ण योगदान हो सकता है। तो चलिए देखते हैं इस समय काल में जो है गुलामों की क्या दशा थी, क्योंकि दोनों में हमें जो है कॉमन के रूप में गुलाम देखने को मिला। तो चलिए इनके बारे में थोड़ा विस्तार पूर्वक चर्चा करें और जानें इनके हर एक पहलू को। दोनों देशों में उच्च वर्ग में अमीर और जमींदार अभिजात वर्ग शामिल थे, जो बहुत ही विलासितापूर्ण जीवन व्यतीत करते थे। जैसे कि हमने हर एक समय काल में, चाहे मेसोपोटामिया हो, चाहे किस तरह से सिंधु घाटी सभ्यता हो, सभी में हमने जाना है कि वहाँ पर उच्च वर्ग के लोग जो अमीर वर्ग में आते थे, जमींदार होते थे, वो कहते विलासितापूर्ण जीवन जीते थे। यानी उनको जीवन में कोई तरह की तकलीफें नहीं होती थी, हर तरह से जो है परिपूर्ण थे। दूसरे वर्ग में व्यापारी आते थे, शिकार शिल्पकार आते थे, योद्धा कृष्ण शामिल थे। यानी दूसरे वर्ग में जो है व्यापारी, शिल्पकार, योद्धा और कुशक शामिल थे, और इन लोगों को सभी नागरिक अधिकार प्राप्त थे, लेकिन अधिकांश करों का बोझ भी इन्हें ही उठाना पड़ता था। इसी उद्देश्य से वह उच्च वर्ग के विरोधी थे, क्योंकि उच्च वर्ग हमेशा विलासितापूर्वक जीवन जीते थे और सारे के सारे जो है आम गरीबों से वसूला करते थे टैक्स के रूप में। जैसे आज भी, आज हम जहाँ 21वीं शताब्दी में है, आज भी ऐसा ही है। आज देखा जाए तो सबसे अधिक पीसा जा रहा है गरीब। गरीब उस समय भी पीसी जा रही थी, आज भी गरीबों का वही दशा है। गरीबों पर देखते ही हो, सरकार आए दिन नए नए टैक्स का इंक्लूड किया जा रहा होता है, और आम गरीबों के रोटी कपड़ा मकान जो प्राथमिक आवश्यकता है 100 किलोमीटर दूर रह जाता है। और आज के समय भी वही दशा है कि अमीर लोग जो है, बड़े बड़े साहूकार हैं, बड़े बड़े इंडस्ट्रीज हैं, वो लोग जो है लग्जरी जीवन जी रहे हैं, विलासितापूर्ण जीवन को जो है निर्वाह कर रहे हैं, लेकिन आम गरीब बंदे जो है दो वक्त की रोटी उठाने में ही, लेने में ही उनका जीवन निकल जाता है। तो ये पहले भी थी, आज भी वही सिस्टम है। ना तो सरकार बदली, ना जो है राजा का रूल रेगुलेशन बदला। कहते हैं बदल तो इंसान रहे हैं, कहते हैं सारी प्रथाएं वही है, सिर्फ समय काल बदलता जा रहा है। पहले भी गरीब को जो है बड़े बड़े लोग प्रताड़ना करते थे, आज मॉडल दुनिया में भी वही सिस्टम देखने को मिलता है। और उस समय भी टैक्स जो है बहुत अधिक मात्रा में जो है मध्य वर्ग के लोगों में लगाए जाते थे, और आज के समय में भी आम गरीब बंदों के लिए टैक्स जो है भरपार करना पड़ता है। और ये सब क्यों होता है? लोगों की या सरकारों की जो है अपनी जो है मनसा पूरा करने के लिए, अपने मकसद को पूरा करने के लिए, अपनी निजी लाभ के लिए सब होता है। तो इसी कारण जो है उच्च वर्ग के विरोधी थे ये जो दूसरे वर्ग के व्यापारी और शिल्पकार, योद्धा और कृषक शामिल थे, वो सारे के सारे उच्च वर्ग के खिलाफ थे। तीसरे वर्ग यानी गुलाम की हालत दोनों देशों में बहुत ही खराब थी। कहते हैं गुलाम की दशा तो एक जानवर जैसी थी। कहते हैं उन्हें बाजारों में खरीदा और बेचा जाता था। ये हालत थी गुलामों की। गुलामों का ना तो कोई कद्र होता था, ना कोई सम्मान, ना कोई इज्जत होती थी, और उनको तो कहते हैं जानवरों की तरह व्यवहार किया जाता था। जानवरों की तरह खरीदना और बेचना उस समय काल में दोनों ही देशों में आम हो गई थी। कहते प्राचीन ग्रीक और रोम में बड़ी संख्या में लोग गुलाम थे, यानी एक दो नहीं थे, कहते बड़ी संख्या में लोग जो थे गुलाम थे, जिनको खरीदा और बेचा जा रहा था। युद्धबंदियों और जो लोग अपना कर्ज नहीं चुका सकते थे उन्हें दास बनाकर रख लिया जाता था। जैसे आज के समय भी आपको देखने को मिलता है कि बड़े बड़े लोग जो होते हैं, बड़े बड़े फाइनेंस कंपनियां होती है, वो क्या करते हैं आपको NOC के नाम पे आपको वही दासता को जो है दोबारा से जो है स्वीकार करवाने के लिए मजबूर करती हैं, और वो आज कानून का सहारा लेती हैं, आज वो जो है अदालत का सहारा लेती हैं। तो बात तो सब वहीं पे है, सब कुछ अभी वहीं पे है, क्योंकि पहले जो थे बड़े बड़े लोग जो गुलाम बनाते थे, जनरल सी बात, उनको कर्जों में जो है डुबा देते थे। जैसे आज देखिए फाइनेंस कंपनियां जो है आपको फाइनेंस करती है, जब आप कर्जे नहीं चुका पाते हो तो आपको NOC के नाम पे धमकी देते हैं, आपको अदालत ले जाने की बात करते हैं, और आपके जो है सामान जो आपने खरीदा होता है उसको भी ले जाते हैं उठा के, इवन कि वो किस्त भी भरवाते हैं। तो ये सिस्टम कहते हैं बदला नहीं है, कहीं ना कहीं कहते हैं रूप बदल गया है, लेकिन सबका वही उद्देश्य है आम गरीबों को पीसना, और इसमें गुलामी का जीवन जीने के लिए मजबूर करते हैं। मैं तो हैरान हूँ
कि हम 21वीं शताब्दी में आ गए हैं और हमारी ये दशा अभी भी है। किस लिए सरकार क्यों नहीं पारदर्शिता इनमें बरतती है, क्यों नहीं ऐसे फाइनेंस कंपनियों पर ब्रेक लगाती है कि जो लोगों को इस तरह से ठग रहे हैं। और ये एक नागरिक की दशा नहीं है, यहाँ पर कई नागरिकों के से मैंने ये बात सुना है, जाना है, और बहुत अफसोस होता है कि सरकार इस पर कोई एक्शन नहीं लेती है। दोस्तों ये बहुत विडंबना है, क्योंकि मैं इसलिए इस बात को थोड़ा सा उच्च रूप में बताने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि ये जनरल सी बात है। आज हर कोई व्यक्ति जो है कोई ना कोई चीज़ जो है फाइनेंस के अंतर्गत लेता है, और मान लीजिए अगर आप बीमार पड़ते हो, कुछ भी होते हो, तो ये कंपनियाँ आपके सामान भी ले जाते हैं, ठीक है, और आपने जो एक साल दो साल जो किस्त चुकाया होगा वो भी आपका जो है बर्बाद हो जाता है, और ऊपर से बाद में आपको ये मैसेज करते हैं, कॉल करते हैं कि आपके सामान जो हमने लिया था, ठीक है, जो हम यहाँ से उठा के आपको ज़बरदस्ती लेके गए थे, उससे हमें नुकसान हो गया, और आपको अगर NOC चाहिए तो आप क्या कीजिए, मुझे पूरे जो है सारे पैसा दोबारा से चुकाइए, चाहे आपके पास गाड़ी हो, चाहे सामान हो, चाहे ना हो। ये कैसी नीति है, ये कैसे सरकार का जो है दो रवैया है, गरीबों को पीसने के लिए नया रूल बनाया हुआ है क्या NOC के नाम पे? नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट क्या है? अरे भाई, जब सामान आप ले गए, सब कुछ ले गए, तो इसमें तो कहानी ही खत्म हो गया। नुकसान तो लेने वाले का हुआ कि जिस बेचारे ने दो साल तक आपको किस्त भी चुकाया, डाउन पेमेंट भी दिया, ऊपर से आपने कुछ पैसे रह गए इसलिए आप उठा के ले गए, और कहते हो आपको नुकसान हुआ। वही बात यहाँ पर जो है गुलामों के साथ की जाती थी कि इनको जो है बुद्धिवादियों और जो लोग अपना कर्ज नहीं चुका सकते थे, देखिए कर्ज नहीं चुकाते थे, वही दशा के मैंने वर्णन किया, क्योंकि वो लोग भी कर्ज नहीं चुकाते थे तो उन्हें दास बना के रख लिया जाता था। और आज के समय ये जो है अदालत की धमकी देते हैं, केस करने की धमकी देते हैं। अब सोचिए, आज अदालत आम गरीब बंदों के लिए कि बड़े बड़े लोगों के लिए है कि फाइनेंस कंपनियों के लिए सब है? मैं तो एक ही बात कहता हूँ, आज हमारे देश में जो भी प्रावधान किया गया है सब अमीरों के गुलाम है, कोई भी आम नागरिकों आम गरीबों का कुछ भी नहीं है। आम गरीब तो सिर्फ सरकार को टैक्स चुकाएगी और सरकार के दुखों से दर्द झेलेगी, क्योंकि सारा कुछ तो सरकार बड़े बड़े लोगों के लिए करती है, आम लोगों के लिए कहाँ कुछ करती है। अरे भाई, आप सोचते होंगे कि हमेशा आपको जो पेंशन 2000 दे देते हैं, आपको जो 5 किलो गेहूँ चावल दे देते हैं, तो क्या आपको लगता है कि ये इसमें आपका जीवन चल जाएगा? या आपको बिजली फ्री कर देंगे, क्या बिजली खाओगे आप? हैं, क्या पानी पी के जिंदगी जी लोगे? दोस्तों ये सारी बातें जो है इनकी राजनीतिक इर्द गिर्द के ही तरफ घूमती है, और ये लोग आपको सिर्फ ये गुलाम समझते हैं, ये गुलाम समझ के ही आपको यहाँ ट्रीट करते हैं, आपको एक नागरिक नहीं समझते हैं। और आप लोग भी क्या करते हो, जब इलेक्शन होता है तो आँख बंद कर लेते हो, अफटाक से चले जाते हो, और जिन्होंने जो है लालच की पिटारा भर रखा होता है उस पर जाके हाथ में उंगली दबा देते हो। तो आप भी कहाँ फिर सही रूल रेगुलेशन को पालन कर रहे हो? ऐसे जो लालच देता है सरकार, उसको डायरेक्ट जो है यहाँ से निकाल फेंकिए, तभी जाके समझिएगा कि आप सच्चे नागरिक हो, तब जाके डेमोक्रेसी का सही उपयोग होगा, लोकतंत्र का सही उपयोग तभी हो पाएगा। नहीं तो आपको ये लोग जो है दास बनाकर हमेशा आपसे जो है आप पे ही शासन करेंगे, और ये कोई नहीं कहेगा कि हमारे लिए सरकार है आपके लिए, इनका नाम सिर्फ होता है जनता के लिए, लेकिन काम होता है अपने जेब भरने के लिए। और यही हालत हमें जो है यहाँ पर 3 महाद्वीप फैला हुआ साम्राज्य में भी देखने को मिला, और उनकी हालत बहुत ख़राब थी, उन्हें दिन रात काम करना पड़ता था, और वे सभी सामाजिक राजनीतिक अधिकारों से वंचित थे, यानी हर तरह से जो है उनको शोषण किया जाता था। तो ये बहुत ही बड़ी विडंबना थी, कहते रोम में भी था और आपका जो है ग्रीक में भी यही अवस्था देखने को हमें मिला। दासों से सभी प्रकार के कार्य लिए जाते थे, यानी हर प्रकार के कार्य जो है दासों से ही करवाते थे। वो कृषि खनन, सड़क निर्माण, कार्यशालाओं और जहाज़ों पर कार्यरत होते थे। सारे के सारे गुलाम जो थे कृषि करते थे, खनन करते थे, सड़क निर्माण में कार्य करते थे, कार्यशालाओं में और जहाज़ों पर काम करते थे। यानी आज देखिए आम लोग यही जगहों पर काम करते हैं, तो आम लोग भी दासों की तरह ही जीवन व्यतीत कर रहे हैं। दास प्रथा ने ग्रीक और रोमन दोनों साम्राज्य पर बुरा प्रभाव डाला, और दोनों के लगातार शोषण के कारण वे अक्सर विद्रोह पर जो है उतारू हो जाते थे। जैसे आज भी देखते ही रहते हो, आज भी कोई ना कोई विद्रोह होता ही रहता है, ठीक है। उन्हें दबाने के लिए राज्यों को लगातार अपनी सेनाओं को मजबूत करना पड़ता था। देयर इज अ नेक्स्ट क्वेश्चन इज मोस्ट इंपॉर्टेंट हियर। द क्वेश्चन हियर, हाउ वाज द रिजाइन ऑफ अगस्तस बाय 27 BC डिस्कस। यू नो दैट द
दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हियर. द ऑगस्टस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट फाइंडर ऑफ रोमन एम्पायर. देयर इज ऑगस्टस द फाइंडर ऑफ रोमन एम्पायर, बट हाउ वाज रिजाइन टू ऑगस्टस बाय 27 BC. देयर इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हियर. The resign of Augustus initiated on the era of relative peace known as the Pax Romana, the Roman peace year. The day when there is a continued wars and the imperial's expansion on their empire as a frontiers and 1 year long civil war over to the imperial successions. The Roman world was largely free from a large scale conflict for the more than two countries. The Augusta is the dramatically engaged their empire and exit to the Egypt and Dalmatis is a Ponea is a Norcos and the Retias and expanded to the possessions in Africa and the Germania and completely the conquest of the Hispania. Behind of the frontiers, they secured their empire with the buffered region of silent state and the made up peace with their Parthian empire through the diplomacy. He reformed the Roman system of taxation, developed network of the road with on the officially courier system, and established a standing army and also the Praetorian guard created to officially police and fire fighting the service for Rome and rebuilt much of the city during his reign. The Augustus died in the 14 AD at the age of 75. He might have to die from a natural causes. He is succeeded as the emperor by his adopted son, also step on the former son-in-law Tiberius. This is the most important here. Tiberius is the son-in-law. हम जो यहाँ पर कर रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है, तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य. इसके अंतर्गत अगला क्वेश्चन जो आया है काफ़ी महत्वपूर्ण है कि 27 ईसा पूर्व तक अगस्तस का शासनकाल कैसा था. काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि 27 ईसा पूर्व तक अगस्तक ने कैसे जो है शासन किया और कैसा शासनकाल था. तो देखा जाए तो मैं आपको बता दूँ साफ शब्दों में कि अगस्तस जो था काफ़ी महत्वपूर्ण जो था राजा था, क्योंकि देखा जाए तो रोमन साम्राज्य का स्थापक के रूप में भी जो अगस्तस ही था, यानी अगस्तस ने जो है रोमन साम्राज्य का जो है स्थापना किया. और कहा जाता है कि अगस्तस के शासनकाल में सपेक्ष शांति के युग की शुरुआत हुई, यानी इसी समय काल से जो है शांतिमय युग थी जहाँ पर हर चीज़ जो है सुख सुविधाओं से भरी हुई थी. इसे पैक्स रोमाना यानी रोमन शांति के नाम से भी जाना जाता है, यानी पैक्स रोमाना यानी शांति का जो है रोमन के नाम से जाना जाता है. और ये अगस्तक के शासनकाल में था. साम्राज्य की सीमाओं पर निरंतर युद्धों या शाही विस्तार शाही उत्तराधिकारी पर एक साल तक चले गृह युद्ध के बावजूद रोमन दुनिया दो शताब्दियों में अधिक समय तक बड़े पैमानों पर संघर्ष से मुक्त थी. यानी देखा जाए तो दो शताब्दियों तक ये जो था कोई भी बड़े पैमानों पर संघर्ष से मुक्त था. बेशक ली उत्तराधिकारी के लिए घरों में लड़ाई हुई, लेकिन इसका बाहरी चीज़ों पर कोई असर देखने को नहीं मिला. अगस्तस ने नाटकीय रूप से साम्राज्य का विस्तार किया, यानी देखा जाए तो अगस्तस के समय साम्राज्य का काफ़ी विकास हुआ और मिस डेलमेटिया और पेनोनिया नेरिकम और ड्रेटिया पर कब्जा भी कर लिया और अफ्रीका और जर्मनी में जो है संपत्ति का विस्तार किया और हिमपानिया की विजय भी पूरी की. तो ये देखा जाए तो अगस्तस का सबसे बड़ी सफलता थी इन साम्राज्य के विस्तार के अंतर्गत. सीमाओं से परे उन्होंने जो है ग्राहक राज्यों में एक बफर क्षेत्र के साथ साम्राज्य की सुरक्षा भी किया और कूटनीति के माध्यम से पार्थिन साम्राज्य के साथ शांति भी स्थापना किया. उन्हें कराधान के रोमन प्रणाली में सुधार किया, यानी देखा जाए तो अगस्तस ने काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर सुरक्षा के ऊपर जोर दिया और एक अधिकारी कुरील प्रणाली के साथ सड़कों नेटवर्क विकसित भी किया गया इस समय और एक स्थायी सेना और प्रेटोरियंस गार्ड की स्थापना भी की गई. कहते रोमन के लिए अधिकारी पुलिस और अग्निशमन सेवाएं भी बनाई गई जो कि उस समय का सबसे बेहतरीन रूल रेगुलेशन थी और अपने शासनकाल के दौरान शहर के अधिकांश हिस्सों का पुनर्निर्माण भी करवाया गया जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था.
ये बात काफ़ी ज़रूरी भी था कि अगस्तस ने काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ों की तरफ ध्यान दिया, जहाँ पुलिस अधिकारी, अग्निशमन सेवाएं, ये सारी चीज़ जो है आधुनिकता की तरफ इशारा करता है। अगस्त की मृत्यु जो है 14 ईसा पूर्व में जो है 75 वर्ष की आयु में हुई। कहते हैं उसकी मृत्यु प्राकृतिक कारणों से हुई और उसके द्वंत पुत्र यानी पूर्व दामाद जो था जो टिबेरियस को सम्राट के रूप में उत्तराधिकारी बनाया गया। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण था यहाँ पर उसके जो है शांतिपूर्ण विस्तार के लिए। और इसके साथ दोस्तों हमारा जो है टॉपिक ख़त्म हो जाता है। अगर टॉपिक और भी महत्वपूर्ण है तो आप बने रहे त्रिपान स्टडी सेंटर के साथ और जितना हो सके उस वीडियो को शेयर कीजिए।